सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं Redmi Note 14 Pro Plus 5G के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कैसे करोगे। जैसे आवाज़ को बढ़ाना चाहते हो या कम करना चाहते हो, कोई भी वॉल्यूम से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी सोल्व हो जाएगी। सबसे पहले फ़ोन की जो सेटिंग होती है इसको ओपन करना, तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस शो होता है। आपको थोड़ा ऊपर सर्च का आइकन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च करने लेना है MONO मोनो लिख के सर्च करना। फर्स्ट वाला मोनो वाला ऑप्शन है, तो इस पर आपको क्लिक करना। जैसे इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ मोनो फर्स्ट वाला ऑप्शन बंद होगा, तो इसको ऑन कर देना। ऑन करने के बाद इसकी जो आवाज़ है कम करना चाहते हो तो यहाँ से कम कर सकते हो, और बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ से बढ़ा सकते हो। इसी तरह से सेटिंग कर पाओगे। अगर हमारी वीडियो आपको यूजफुल लगे तो लाइक और शेयर